दिनों दिन उत्तर प्रदेश में बढ़ रहे अपराध की रोकथाम के लिए राज्य में पुलिस वीक की शुरुआत हो चुकी है। इस मौके पर सीएम योगी आदित्यनाथ ने पुलिस अधिकारियों के काम की न सिर्फ तारीफें की, बल्कि अपराध रोकने के लिए तकनीक विकसित करने और बढ़ाने की जरूरत पर जोर दिया। बेशक राज्य में चल रहा पुलिस वीक सीएम का एक सराहनीय कदम है, पर जब हमारे न्यूज ट्रैक के फोटो जर्नलिस्ट आशुतोष त्रिपाठी का कैमरा कार्यक्रम में मौजूद पुलिस कर्मियों की तरफ घूमा, तब जो नजारा था वो बेहद हैरान करने वाला था। कार्यक्रम में एक तरफ सीएम योगी कानून के रखवालों को अपराध नियंत्रित करने का पाठ पढ़ा रहे थे, वहीं दूसरी तरफ आधे से ज्यादा आईपीएस अफसर खर्राटे मारते दिखाई पड़े। जब सीएम का भाषण खत्म हुआ, तब पास बैठे पुलिस अफसरों को जगाने के बाद अधिकारियों की नींद खुली। गौर से देखिए, ये तस्वीर पुलिस प्रशासन की कानून व्यवस्था के आगे कई प्रश्न चिन्ह खड़े कर देती है। ऐसे में सवाल ये उठता है कि इस माहौल में हम प्रदेश की बेहतर कानून व्यवस्था की उम्मीद करें भी तो कैसे। रिपोर्ट वीडियो डेस्क न्यूज़ ट्रैक.com।